तो आपका स्वागत है हमारे चैनल टेक एंड रिव्यू में। अगर आप कोई बजट स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम करने वाले हैं Realme C53 का अनबॉक्सिंग। जो कि देख पा रहे हैं बॉक्स हमारे हाथों में है। मोस्ट ट्रस्टेड टेक्नोलॉजी ब्रांड की यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। ये कुछ साइड व्यू है इसका, ये बैक व्यू है। इसमें कुछ हाईलाइट दिया हुआ है जो कि इसका 108 मेगापिक्सल का अल्ट्रा क्लियर कैमरा है, 5000 mAh की बैटरी है और 7.99 mm अल्ट्रा स्लिम फोन है। 18 वाट का फास्ट चार्जिंग है और इसके साथ ही साथ 150% अल्ट्रा बूम स्पीकर दिया हुआ है इस फोन में। तो चलिए इसका अनबॉक्स करते हैं। ये रहा फोन का कुछ डॉक्यूमेंटेशन, ये देख पा रहे हैं यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल दिया हुआ। इसके साथ देखते हैं हमें और क्या क्या मिला हुआ है। ये कुछ इसके डॉक्यूमेंट्स हैं जो कि Realme सेफ्टी गाइड दिया हुआ। ये हमें मिला हुआ है प्लास्टिक केस, रबर केस मिला हुआ ये, जो कि फोन के प्रोटेक्शन के लिए। हम इसे साइड करते हैं और देखते हैं इसे हमें फोन के साथ क्या क्या मिला है। ये रहा हमारा स्मार्टफोन जो कि देख पा रहे हैं, ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया हुआ। फोन को साइड रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में और क्या क्या मिला हुआ है। ये हमें मिला हुआ 18 वाट का Realme का फास्ट चार्जिंग जो कि क्विक चार्जिंग सपोर्ट करता है, देख पा रहे हैं। और ये हमें दिया हुआ चार्जिंग केबल जो कि टाइप A टू टाइप C केबल है, टाइप A टू टाइप C केबल आप देख पा रहे हैं। दोस्तों ये रहा हमारा स्मार्टफोन Realme C53 जो कि देख पा रहे हैं हमारे हाथ में। ये इसका कुछ बैक व्यू है जो कि ट्रिपल कैमरा सेटअप है, गोल्ड कलर में, गोल्ड चैंपियन Realme C53 इस मॉडल का नेम है। जो कि देख पा रहे हैं काफी ग्लासी एंड प्रीमियम लुक में दे रहा है ये फोन हमें। पीछे की बात करें तो ये प्लास्टिक दिया हुआ है, ऊपर ग्लास दिया हुआ है। ये रहा हमारा कुछ साइड व्यू। ये पावर बटन है, ये वॉल्यूम रॉकर है। साइड में हमें सिम ट्रे दिया हुआ है। पीछे हमें 3.5 mm ऑडियो जैक दिया हुआ है। साथ ही साथ हमें स्पीकर दिया है, माइक्रोफोन और टाइप C का चार्जिंग जैक। देख पा रहे हैं फोन लुक वाइज काफी कूल लग रहा है, काफी प्रीमियम फोन दिख रहा है हमें ये। अब इस फोन को हम बूट करते हैं। फोन हमारा बूट हो गया। Realme अपना ब्रांडिंग दिखा दे। फोन का बैक व्यू है, काफी क्लासी दिख रहा है और ये काफी 3D में चमक रहा है जो कि हर कलर में दिख रहा है। काफी यूनिक लग रहा है, रेड ग्रीन ब्लू जैसे RGB कलर होता है। तो हम सबसे पहले इसकी कुछ डिस्प्ले की फीचर्स के बारे में बात करेंगे। इसका HD LCD डिस्प्ले दिया हुआ है और इसकी डिस्प्ले की साइज है 6.74 इंचेस। इस बजट रेंज में काफी ही सही है। अगर आप 10,000 की रेंज में कोई फोन लेना चाहते हैं तो सही ही है। इसकी 2 वेरिएंट आते हैं इस फोन के। एक आता है 4GB रैम और 128GB रोम के साथ, जिसका प्राइस है 9,999 रुपीज। और दूसरा आता है 6GB रैम और 64GB रोम के साथ, जिसका प्राइस है 10,999 रुपीज ओनली। और इसमें एक्सपेंडेबल स्टोरेज है, अप टू 2 TB तक इसमें आप स्टोरेज को एक्सपेंड कर सकते हैं। इसमें मेमोरी का भी डेडिकेटेड स्लॉट दिया हुआ है जो कि आप अगर चाहें मेमोरी डालने के लिए तो मेमोरी कार्ड भी इसमें आप आसानी से इंसर्ट कर सकते हैं। अब हम इसकी प्रोसेसर की बात करें तो इसमें दिया हुआ है Android 13 का अपडेटेड वर्जन दिया हुआ है और इसके साथ ही हमें प्रोसेसर ओक्टा कोर प्रोसेसर दिया हुआ है जो कि देख पा रहे हैं। अबाउट फोन सेक्शन में जाते हैं तो हमें दिख रहा है डिवाइस का नेम Realme C53। वर्जन पे आते हैं, Realme UI वर्जन के आते हैं तो ये 13 का एडिशन दिया हुआ एंड्रॉइड वर्जन में। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें हमें मिलता है ऑक्टा कोर प्रोसेसर विथ ऑपरेटिंग सिस्टम Android 13 और इसमें T61 टाइप की वर्जन दिया हुआ। देख पा रहे हैं एंड्रॉइड वर्जन 13 है। एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट May 5, 2013 का डिस्पैच दिया हुआ है। गूगल प्ले सिस्टम अपडेट दिया हुआ है, सारा अपडेट दिया हुआ इसमें अपडेटेड है, इसमें नो वरी उसके बारे में। रैम की बात करें तो ये 6GB वाली वेरिएंट है, 6GB रैम और 64GB स्टोरेज के साथ। अगर आप बजट में
फोन लेना चाहते हैं स्मार्टफोन, तो 10,000 की रेंज में एक बहुत बढ़िया फोन है। डबल कैमरा सेटअप दिया हुआ और एक फ्लैश का सेटअप दिया हुआ है हमारा। प्राइमरी कैमरा की बात करें तो 108 मेगापिक्सल की कैमरा दी हुई है, 108 मेगापिक्सल के फ्रंट प्राइमरी कैमरा है, और सेकेंडरी कैमरा 2 MP का है, 2 मेगापिक्सल का। और इसके साथ ही साथ हमें जो एक दिया हुआ है जो कि फ्लैश है, जो कि देख पा रहे हैं काफी चटकीला चमकीला फोन है। अगर इसे कवर के साथ यूज करें तो पूरा ये आईफोन 14 प्रो मैक्स दिखेगा। मैं अभी आपको दिखाता हूं कवर लगा के। तो देखिए दोस्तों, ये पीछे से पूरा आईफोन 13 प्रो मैक्स दिख रहा है ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ। अगर कोई फोन झटके में देखता है तो उसे पूरा ये फोन आईफोन 13 प्रो मैक्स ही दिखेगा। तो देखा आपने सस्ता वाला आईफोन 13 प्रो मैक्स। अब इसके साथ हम इसके कवर को निकालते हैं और फिर इसके कुछ फीचर्स कैमरे के बारे में बात करते हैं, और कैमरे को हम प्रैक्टिकल देखते हैं कि कैसे इसका कैमरा का फीचर्स है। ये देख पा रहे हैं साइड में जो हमें फिंगरप्रिंट का बटन दिया हुआ है, यही पावर बटन है, और फिंगरप्रिंट भी हमें साइड में दिया हुआ है। तो बहुत बढ़िया काम किया हुआ है पीछे से भी, और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट में से भी बढ़िया रहता है साइड वाला फिंगरप्रिंट, जो कि प्रैक्टिकली मैंने महसूस किया। अब इसके कैमरे की बात करते हैं। इसकी कैमरे टेस्ट करने जा रहे हैं। देख पा रहे हैं इसकी कुछ कैमरा का सेटअप देख रहे हैं आप। अगर इसे हम जूम करते हैं तो कैमरे क्वालिटी आप देखिए, काफी सही कैमरा क्वालिटी दिख रहा है आपको। डिटेल की बात करें तो काफी अच्छी डिटेल भी दिख रही है। छोटा सा एक पॉट है स्नेक प्लांट का, देख पा रहे हैं। ये हमने फोटो लिया और इसे हम जूम करके देखते हैं। देख पा रहे हैं जूम करने पे इसकी फोटो भी नहीं फट रही है, ना ही कुछ ब्लर हो रहा है। कैमरा माने तो एक अच्छी कैमरा सेटअप दिया है। वो कैमरे में कुछ काफी सारे फीचर्स हैं जो कि मैंने फोटो मोड पे लिया। इसके बाद पोर्ट्रेट मोड देता है हमें। अगर पोर्ट्रेट मोड में हम फोटो लेके देखते हैं फिर हम आपको शो करते हैं। देखिए दोस्तों, हमने पोर्ट्रेट मोड में फोटो लिया, जो कि बात करें तो उतना अच्छा हमें रिजल्ट नहीं शो कर रहा। अब 108 मेगापिक्सल का जो सेक्शन दिया हुआ उससे हम क्या फोटो लेके देखते हैं। ये 108 मेगापिक्सल का जो फीचर्स दिया है वहां पे क्लिक करने में थोड़ा सा समय ले रहा है, थोड़ा सा लैगिंग हो रही है। ये हमारा फोटो क्लिक होगा। अब देखिए इसकी डिटेल का अगर रियली माने तो 108 मेगापिक्सल की कैमरा काफी अच्छी क्लैरिटी दे रही है और जूमिंग भी अच्छी हो रही है। फोटो फट नहीं रहा। कैमरा कुल मिला के बात करें तो कैमरा अच्छा है, बैक कैमरा। और फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में 8 मेगापिक्सल की कैमरा दी हुई है। इस फोन की वेट की बात करें तो 186 ग्राम इसकी वेट है, जो कि एक नॉर्मल वेट है। और बैटरी की बात करें तो 5000 mAh की बैटरी दी हुई है। थोड़ा सा फोन बल्कि भी दिख रहा है, काफी थोड़ा सा मोटा है फोन, तो उसमें 5000 mAh की बैटरी दी हुई है इसके अंदर, उसके लिए नो डाउट। और चार्जिंग की बात करें तो 18 वाट की क्विक चार्जिंग सपोर्ट करता है ये फोन हमारा। तो दोस्तों, हमने इस फोन से कुछ फोटो लिया जो कि हम आपको शेयर करना चाहते हैं, कुछ दिखाना चाहते हैं। तो देखिए, हमने ये फोटो लिया अपने छत के टेरेस गार्डन से। फोटो की क्लैरिटी की बात करें, अगर जूम करके देखें तो काफी क्लियर फोटो है, क्लैरिटी बहुत ही अच्छी है। देख पा रहे हैं जूमिंग भी बहुत सही है, देख पा रहे हैं। 108 मेगापिक्सल कैमरे से लिया गया ये फोटो। ये स्नेक प्लांट की फोटो है, डिटेल में ही दिख रही है, काफी अच्छी क्लैरिटी है इस फोटो की, देख पा रहे हैं। कैमरा की बात करें तो ओवरऑल कैमरा इसकी बहुत सही है। इस प्राइस रेंज के अंदर अगर फोन लेना चाहते हैं 10,000 के अंदर, तो एक अच्छी कैमरा सेटअप इसके साथ मिलता है Realme C53 के साथ। देख पा रहे हैं फोटो फटने वाला नहीं है, काफी जूम करने पे भी फोटो नहीं फट रहा है। एक अच्छी कैमरा सेटअप मिला है इस फोन के साथ हमें। 10,000 में हमें क्या ही चाहिए। ये कुल फोटो रहा हमारा खींचा हुआ, जो कि हमारे टेरेस गार्डन से खींचा हुआ है। फोटो की क्वालिटी देख लिया आप। तो दोस्तों, इन वीडियो में आपने इस फोन का सारा फीचर्स तो आपने देख ही लिया, जो भी प्लस पॉइंट है मैंने आपको इस फोन के साथ शेयर किया है। लेकिन अब जानते हैं इसकी क्या ड्रॉबैक है इस फोन की। इस
फोन में हमें 5G सपोर्ट नहीं करता है। सबसे बड़ा ड्रॉबैक हमें जो देखने को मिला है, जो कि 5G सपोर्टेड नहीं है ये फोन, ठीक है। इसमें 4G ही सपोर्टेड है, ठीक है। फिर भी अगर आप फोन लेना चाहते हैं, 4G फोन लेना चाहते हैं और बजट में लेना चाहते हैं, तो ये फोन आपके लिए सही है। लेकिन आने वाले जनरेशन के लिए फोन उतना बेहतर नहीं है, हम इसे रिकमेंड नहीं करेंगे। अगर आपको फोन लॉन्ग टाइम के लिए चलाना है तो इस फोन के लिए हम रिकमेंडेशन नहीं दे सकते हैं हम आपको। ओनली 4G सपोर्ट करता है इस फोन में। बस यही ड्रॉबैक अभी तक हमें लगा इस फोन में। आगे चल के हमें कोई भी ड्रॉबैक फील होता है तो मैं आपको इसके साथ वीडियो बना दूंगा और शेयर करूंगा इसकी कोई भी जानकारी, ठीक है। अगर इसी तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। हमारी चैनल पे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।